हेलो गाइस, क्या हाल है आपके। स्वागत है आपका अपने ही चैनल टेक हाईटेक पे गाइस। मैं हूं मंसूर और मैं टेक से रिलेटेड, वेबसाइट डिज़ाइन से रिलेटेड, इशू से रिलेटेड वीडियो बनाता हूं। तो गाइस, आज का वीडियो जो होने वाला है, आप अपनी टाइपिंग स्पीड को कैसे बढ़ाएंगे, हाउ टू इम्प्रूव योर टाइपिंग स्पीड ऑन कंप्यूटर, यानी कि लैपटॉप पे या कंप्यूटर पे जब आप टाइप करते हो, कीबोर्ड पे टाइप करते हो, तो अपनी टाइपिंग स्पीड को आप कैसे इम्प्रूव कर सकते हो, इसके बारे में आज हम वीडियो में डिस्कस करेंगे। सो गाइज, अगर आप चैनल पे नए हो तो रिक्वेस्ट है आप चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबा दें ताकि आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे, और चैनल को लाइक ज़रूर करें गाइज। तो गाइज चलते हैं। इस वीडियो में हम जो बात करने वाले हैं गाइज, कि अगर आप कोई स्टूडेंट हो या वर्किंग प्रोफेशनल हो और अपनी टाइपिंग को इम्प्रूव करना चाहते हो तो कैसे कर सकते हैं। तो गाइज, मैंने भी जैसे सीखा था मैं सेम वे मैं आपको भी गाइड करूँगा, और मैंने अभी तक बहुत सारे स्टूडेंट को एक्सपर्ट किया है, एक्सपर्टीज इस पर बनाई है। तो गाइस, जो कीबोर्ड होता है हमारा, मैं बिल्कुल दिखा दूं आपको। कीबोर्ड में जो मैं आपको ऊपर करके कीबोर्ड दिखाता हूं, कीबोर्ड का जो ये J एंड F सेक्शन होता है गाइस, देख सकते हो। तो ये थोड़ा उभरा हुआ होता है गाइस, मतलब थोड़ा सा वहाँ पर रफ दिया होता है, आपने शायद मार्क किया होगा या नहीं किया होगा, आई डोंट नो। तो F एंड J जहाँ पे है, वहाँ पे आप देखेंगे एक लाइन होती है जिसको आप टच करके आप फील कर सकते हो, समझ रहे। F एंड J, तो आपकी ये दो फिंगर उस पे ही रहेंगी गाइस। ये दो फिंगर आप देख सकते हैं, ये F पे रहेंगी, ये J पे रहेंगी गाइस। इस तरह से करके मैं F एंड J पे रखने जा रहा हूँ, और जैसे ही आप F पे ये फिंगर रखेंगे, ये वाली फिंगर F पे रखेंगे, ये आपकी A S D पे रखा जाएगी। बाकी तीन उंगलियां हैं, ये रखेंगे A पे, S पे, D एंड F पे। ये चार हो गई। इन द सेम वे आप जब ये J पे रखेंगे तो ये K L एंड बाकी सब कीवर्ड्स पे आएंगे। तो आपको बस ध्यान रखना है गाइस कि आपको F एंड J पे रख के कोशिश करना है। आप एक बार कीबोर्ड को अच्छी तरह से देख लेंगे कि F एंड J के ऊपर क्या है, उसके नीचे क्या है। जैसे गाइस, F एंड J से आप जब भी भटक जाएंगे तो फिर आप लाइक यू विल एक्ट एज अ ब्लाइंड पर्सन। आप ऐसा एक्ट करेंगे कि आपको दिखाई नहीं दे रहा है, और आप बस छू के फील करके ही उस कीवर्ड को, उस की को महसूस करेंगे गाइस। जैसे ही आप F से अगर बगल में फिंगर क्रॉस करेंगे, फिंगर को प्रेस करेंगे, तो यहाँ पे G आएगा, एंड J से आप बगल में प्रेस करेंगे तो H आएगा। यानी आपको ये 8 से 10 कीवर्ड्स पे कमांड हो जाएंगे, A S D F। और जैसे ही F की जो एरर है, वो जो दागी है, वो जो रो है, रफ सरफेस जो है, आप जैसे उससे राइट साइड में मूव करोगे तो J आएगा, G आएगा, और J पे जो आपने ये फिंगर रखी है उससे आप इस साइड में, राइट साइड में आओगे तो आपको H मिलेगा। माइंड इट, मैं रिपीट करता हूँ। F एंड J पे मैंने ये फिंगर रखा है। F से मैं अगर इस साइड में मूव करूंगा तो G पर आता है, और J से इस साइड आता हूँ तो H पे आता है गाइस। और उसके ऊपर जब आप ये छोटी उंगली को जब आप ऊपर करेंगे तो ये Q पे आएगा। इन द सेम वे गाइस, आप एक अंदाज से अपनी उंगलियों को ऊपर करेंगे और नीचे टाइप करेंगे, और देखेंगे कि आपकी इस उंगली को नीचे करने से क्या टाइप हो रहा है, ये छोटी उंगली है, इसको नीचे करने से क्या टाइप हो रहा है, और एक अंदाज आप बनाइए गाइस। ऑलराइट, और स्पेस तो बिल्कुल इजी है, इंटर भी बिल्कुल इजी है गाइस। ऑलराइट, मैं रिपीट कर दूं गाइस कि ये जो सबसे मेन जो मुद्दा है इसमें, कि आप हमेशा ध्यान रखेंगे कि F एंड J पे आपकी ये फिंगर होनी चाहिए, और बाकी फिंगर ऐसी होंगी, इस तरह से ये A S D F ऐसे करके ये आएगा। और आपको ध्यान रखना है कि आप जब ये फिंगर ऊपर कर रहे हो तो क्या टाइप हो रहा है, ये ऊपर कर रहे हैं उससे तो क्या टाइप हो रहा है, ये ऊपर कर रहे हैं तो क्या टाइप हो रहा है। ऑलराइट, इसी तरह ये इसे आपने J पे रखा है, तो J जब इससे आप ऊपर उठा रहे हैं तो क्या टाइप हो रहा है, इस फिंगर को ऊपर उठा रहे हैं तो क्या टाइप हो रहा है। इन द सेम वे जो K पे आपकी ये फिंगर है उसको ऊपर कर रहे हैं तो क्या टाइप हो रहा है। उसी तरह जब आप नीचे करते हैं, बैक करते हैं इस उंगली को, तो क्या टाइप हो रहा है, इसे आपको ऑब्जर्व करना है। ऑलराइट गाइस, और एक चीज ध्यान देंगे, जब आप नंबरिंग को आप सीखना चाहते हैं तो आप देखेंगे नंबर 5 पे जो राइट साइड में होती है, जो नंबर के ये है, इस पे भी आपको ये रफ सरफेस, एक लाइनिंग है जो आप टच करके फील कर सकते हो। तो आपको इससे सीखना है कि लाइनिंग से जब आप फिंगर ऊपर कर रहे हो तो 8 क्लिक होता है, जब लाइनिंग से नीचे करते हो तो 2 होता है। तो एक अंदाज आपको लगा लेना है गाइज, इस तरह से आप सीख सकते हो गाइज। ऑलराइट, और आपको एक वर्ड की प्रैक्टिस करनी है। शुरू में काफ़ी मिस्टेक्स होंगे गाइज,
आपको इससे नहीं डरना है। आपको क्या करना है, बिना देखे प्रैक्टिस करना है और बीच बीच में आपको देखना है कीवर्ड की तरफ कि मैंने जो टाइप किया क्या वो सही है, मेरी फिंगर कहाँ पे जा रही है और मैं जो टाइप करना चाह रहा हूँ फिर स्क्रीन पे मैच करना है कि आपने सही टाइप किया कि नहीं। फॉर एग्जाम्पल मैं लिखने वाला है मंसूर, मेरा नाम है मंसूर आलम, तो मैंने टाइप कर रखा है। ऑलराइट, आप देख रहे हैं गाइस। अब जब मैंने मुझे कुछ नहीं पता, मैं टाइप कर दिया, उसके बाद मैं मैच करूंगा, स्क्रीन पे देखूंगा या जो भी मेरी फाइल खुली है मैं देखूंगा कि वो सही है कि नहीं। अगर नहीं तो फिर उसमें मैं इम्प्रूवमेंट करूंगा। फिर मैं कोशिश करूंगा, फॉर एग्जाम्पल गाइस मैं नहीं देख रहा हूँ स्क्रीन की तरफ, मैं कीवर्ड पे नहीं देखूंगा, मैं लिखने की कोशिश कर रहा हूँ कोलकाता। हाँ गाइस, मैंने सही टाइप करा। फिर मैं हटा दे रहा हूँ, आपको दिखाना चाह रहा हूँ मैं दिल्ली लिखने की कोशिश कर रहा हूँ, दिल्ली। देखा आपने, मैंने दिल्ली टाइप कर दिया। सेम वे आपको क्या करना है, आपको एक अंदाज से टाइपिंग करने की आपको प्रैक्टिस करनी है। उसके बाद आपको स्क्रीन पे देखना है कि आपने क्या सही टाइप किया। अगर नहीं किया तो फिर आपको देखना है, फिर आप कीवर्ड को देख सकते हो और फिर कोशिश करो, फिर आप बिना देखे कोशिश करेंगे। ऑलराइट गाइस, तो आप समझ रहे हैं। आप जब भी आपकी फिंगर, बहुत बार आपकी फिंगर एफ एंड जे से, क्योंकि आपको वो हटाने नहीं है वहां से, अगर फिंगर जैसे ही मूव होता है फिर आप उसको ढूंढने की कोशिश करो, फिर अपनी अपनी फिंगर को एफ एंड जे पे लाने की कोशिश करो। बहुत बार ऐसा होता है गाइस कि जब आप एफ एंड जे पे आपने ये अपनी फिंगर को टिप को रखा है तो बहुत बार इधर से उधर चली जाती है। फिर आपको टच करना है, महसूस करना है कि क्या आपने सही जगह पे अपनी फिंगर को रखा है, एफ एंड जे पे रखा है, फिर हाँ, यानी कि आपने ठीक जगह पे फिर आप चले आए। तो उसी तरह आपको प्रैक्टिस करनी है गाइस। और मैं प्रैक्टिस करके दिखाता हूँ। फॉर एग्जांपल मैंने मुझे अपनी टाइपिंग टेस्ट करनी है तो वो मैं अभी आपके सामने करूँगा। और एक आप सेंटेंस का प्रैक्टिस करेंगे जिसमें मैक्सिमम अल्फ़ाबेट्स की यूज़ हुए हैं। A quick brown fox jumps over a lazy dog। तो मैंने एक सेंटेंस टाइप करके रखा है गाइस जिसमें लिखा हुआ है अ क्विक ब्राउन फॉक्स जंप्स ओवर लेजी डॉग। आप स्क्रीन पे देख सकते हो। तो आप इस सेंटेंस का प्रैक्टिस करेंगे बिना देखे, फिर कभी देख के, मैक्सिमम टाइम आप बिना देखे कोशिश करेंगे। फिर जब मिस्टेक्स होती है तो फिर आप देखेंगे कि हाँ, आप बार बार अंदाज लगाएंगे, ध्यान लगाएंगे कि कौन से फिंगर पे कैसे फिंगर को अप एंड डाउन करने से क्या प्रेस हो रहा है गाइस। तो इस सेंटेंस की प्रैक्टिस करेंगे और इन फ्यूचर में जब भी आप कुछ टाइप करें, कोशिश करें, आपको देर होगी बट कोशिश करें कि आप कीवर्ड को बिना देख के टाइप करें, कीज को बिना देखे टाइप करें और बाद में फिर आप मिलाएं कि आपने सही टाइप करा है कि नहीं करा है। तो इस सेंटेंस को अ क्विक ब्राउन फॉक्स जंप्स ओवर अ लेजी डॉग, इसे जरूर प्रैक्टिस करें। इसमें मैक्सिमम अल्फ़ाबेट्स का यूज हुआ है तो आपकी प्रैक्टिस अच्छी होगी। लेट्स गो फॉर अ टेस्ट गाइस। मैं एक ऑनलाइन टेस्ट करूंगा और इस पे आप भी प्रैक्टिस करेंगे। आप गूगल खोलेंगे और उस पर टाइप करेंगे टाइपिंग टेस्ट मास्टर। ये पहला में जो आ रहा है फर्स्ट ऑप्शन टाइपिंग टेस्ट मास्टर, और ये जो फर्स्ट में जो आ रही है typingtest.com, आप इसे क्लिक करेंगे। तो ये क्या है ना गाइस, ये एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है जहाँ पे आप प्रैक्टिस कर सकते हो और वो आपको एक रिजल्ट देता है आफ्टर फ्यू सेकेंड्स और फ्यू मिनट्स कि आपकी जो टाइपिंग की इम्प्रूवमेंट हो रही है कि नहीं, कितने स्कोर आपको मिले हैं। तो फॉर एग्जांपल यहाँ 1 मिनट की ऑलरेडी डिफ़ॉल्ट सेट है, मैं रहने देता हूँ। इजी टेक्स्ट नहीं, मैं एक्सपीरियंस्ड हूँ तो मैं मिड पे जाता हूँ, मिडिल लेवल में, क्योंकि ये बहुत ईजी है, ये बिगिनर्स के लिए है। तो मैं मीडियम टेक्स्ट पे चल के दिखाता हूँ आपको। एक टेस्ट मैं स्टार्ट टेस्ट करता हूँ। स्टार्ट पे क्लिक करा मैंने और एक टेस्ट स्टार्ट होने वाला है। एक ऐसा इंटरफेस आ रहा है, आप देख सकते हैं। कुछ ऐड आ रहा है गाइस। मैंने फिर से टाइपिंग टेस्ट पे क्लिक किया और मैं मीडियम सेलेक्ट करूंगा। और
स्टार्ट टेस्ट पे मैंने क्लिक किया। आई एम वेटिंग फॉर इंटरफेस टू कम, जहाँ पे मैं अपने एक टेस्ट कंडक्ट कर पाऊँ, ऑनलाइन टेस्ट। तो इसी प्लेटफॉर्म पे गाइस आप भी प्रैक्टिस करेंगे। और भी प्लेटफॉर्म है, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है टाइपिंग टेस्ट के नाम से, उस पर आप जाएंगे और अपने टेस्ट को कंडक्ट करेंगे कि आपकी टाइपिंग इम्प्रूव हो रही कि नहीं। पहले बिगिनर्स में जाएंगे, फिर मिडिल में जाएंगे, उसके बाद आप टफ जो होता है, जो टॉप लेवल है, उसके लिए आप जाएंगे। आगे हमारा टेस्ट देयर इज अ सिंगल प्लांट दैट ये मेरा टेस्ट एनालाइज हो रहा है गाइस कि मुझे कितने मार्क्स मिले हैं, मेरी टाइपिंग स्पीड कितनी है। तो एक रिजल्ट यहाँ पे शो करने वाला है स्क्रीन पे। आई एम वेटिंग फॉर दैट। तो आप देख सकते हैं गाइस, ऐसे तो मेरी स्पीड है 48 वर्ड पर मिनट एंड 91% का एक्यूरेसी आया है। एंड नेट, क्योंकि कुछ मिस्टेक्स भी होते हैं तो वो डिडक्शन करके आउट ऑफ 48 रिजल्ट्स जो आया है ये 44 वर्ड पर मिनट इज माई टाइपिंग स्पीड। तो सेम वे गाइस आप अपनी भी टाइपिंग इम्प्रूव कर सकते हो। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई हो गाइस। फटाफट लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब करो और इसे शेयर करो। सो नेक्स्ट वीडियो पे फिर मिलते हैं, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।